मॉनसून्स यानी कि हैंड एंड माउथ इन्फेक्शन, चिकन पॉक्स, कोल्ड एंड कॉफ, बहुत ज्यादा खांसी जुकाम होता है बच्चों को। तो ये जो मैंने आपको शेयर करा है ना, गोल्डन मिल्क, टर्मरिक वाले मिल्क में थोड़ी सी ब्लैक पेपर डालो और हफ्ते में 2 से 3 दिन जब तक मॉनसून्स चल रहे हैं अपने बच्चों को दो। खुद भी ले सकते हो। आप नोटिस करोगे इम्यूनिटी बूस्ट होगी और ये सारी प्रॉब्लम्स नहीं होंगी। ऐसी और टिप्स के लिए मुझे फॉलो करो।